क्या आप सोच सकते हैं कि भविष्य की यात्रा इतनी तेज हो सकती है? मिलिए हाइपरलूप से, जो हमें मिनटों में लंबी दूरी तय करने में मदद करेगा। हाइपरलूप एक नई ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी है जिसमें कैप्सूल्स को कम दबाव वाले ट्यूब में बहुत तेजी से दौड़ाया जाता है। इसमें हवा का प्रतिरोध कम होने की वजह से ये बहुत तेज और ऊर्जा बचाने वाली होती है। हाइपरलूप की स्पीड लगभग 1000 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है, जो कि प्लेन से भी तेज है। भविष्य में हाइपरलूप यात्रा को और भी आसान, तेज और पर्यावरण के अनुकूल बना देगा। तो आप क्या सोचते हैं? क्या हाइपरलूप हमारे भविष्य की यात्रा को बदल देगा? कमेंट में बताइए। ऐसे ही दिलचस्प टेक्नोलॉजी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।